आज क्या बना रहे हो उस्ताद? अब चिकन हंडी है। चिकन हंडी, रहेगा हल्का चॉप प्याज, चॉप प्याज, आधी लहसुन पेस्ट, आधी लहसुन पेस्ट, नमक, नमक, हल्दी गुंडे, हल्दी गुंडी, मिर्चा गुंडे, मिर्चा गुंडी, कश्मीरी, कश्मीरी मिर्च, किचन किंग, हल्का जीरा पाउडर, जीरा पाउडर, हल्का कस्तूरी मेथी। चिल्ली वाला प्याज ऐड कर लेना है। चिल्ली वाला प्याज ऐड कर लेना है। हल्का चिल्ली सॉस ले लेना है। चिल्ली सॉस गया है हल्का। ये क्या डाले उस्ताद? ऑनियन ग्रेवी है। ऑनियन ग्रेवी। ये चिकन डला गया। चिकन चला गया, इसको भून देना है। कलर जाएगा। ये धनिया पत्ता जा रहा है। कस्तूरी पत्ता जाएगा और गरम मसाला। इससे पहले गरम मसाला नहीं देना चाहिए, पीस काला हो जाएगा। काला हो जाएगा। अब आएगा बटर। बटर जाएगा। हल्का क्रीम ले लेना है। हल्का क्रीम जाएगा। हंडी बन के रेडी हो गया। चिकन हंडी है आज का। चिकन हंडी बन के रेडी हो गया, देख सकते हैं गाइस। यम्मी टेस्टी सो क्यूट। चिकन हंडी रेडी हो गया।